Hi guys, welcome back to my channel. This is Abhishek. So first of all, belated Merry Christmas and Happy New Year in advance. So आज है Sunday 7 दिसंबर और हम अभी ट्रैवल कर रहे हैं दिल्ली टू कोटा बाय ट्रेन। और आज है सलमान खान का बर्थडे, तो हैप्पी बर्थडे सलमान खान। और अभी जस्ट मेरे पास न्यूज़ पेपर आया है, उस पर लिखा है सलमान खान को सांप ने काटा, इलाज के बाद ठीक। तो राइट नाउ इज फाइन एंड हम जा रहे हैं अपनी न्यू ईयर सेलिब्रेशन पे। उसकी अपडेट हम आपको जल्दी देंगे। स्टे ट्यून। मिलते हैं कोटा स्टेशन पे और हम फिर कोटा को भी एक्सप्लोर करेंगे, देखते हैं वहाँ पे क्या क्या अच्छी चीज़ें हैं। तो